थंडा काश मुझे गोटे काढ़ा बनैबी बा घर कप सिरप मु बनैबी। आपण मैंने भी चाहिए आपण मान घर यहपर भाव बनई पारे। तो मु कड़े मु पैन रे गोटे कप रे 5 कप पानी नहीं यही सब जिनस मु जोगाड़ कर देखु भल भाव देखी नि। प्रथम मुझे देखु अदा नहीं गोटे पीस को छोट छोट पीस कर काटी 5 ରୁ 7 खंड। हलदी भी से नहीं, गुड़ से नहीं, 2टा गुजराती और डालचीनी 4-6 खंड नहीं, गोलमरीच गुंड कर 5टा को 2 फाड़ कर लवंग 3टी नहीं, जुआड़ी गोटे चामच और गोटे देखो पान 2टा पत्रर पान को मु काटिकी से पकई 2टा पत्रर पान को ये काटिकी थोड़ी 2टा पान आप पकई पारे। एवं मुठाए तुलसी पत्र हाथ में मुठाए तुलसी पत्र और 3टी तेजपत्र यही सब को आपण मैंने भल भाव पकईदेवे। भल भाव सुंदर भाव सजाड़ी आपण मैंने गोटे कप रे 5 कप पानी देवे जेपर फुटाइबे जेपर सी 2.5 कप हो आपण मैंने आंच बंद करदे। देखिए आपण मैंने घर उपचार भाव आपण मैंने शीत दिन में यही कप सिरप बा यही काढ़ा बन कि आपण मैंने दिंतु। आपण मानकर घर मेंबर्स मानक छोट पिला मानक आधा कप देवे कि 2 चामच भी दे पारे ठंडा सीजन रे। देखिए प्रत्येक दिन सकाळु खाली पेटर दिंतु। गुड़टी बहुत भल काम दे थाए आपण पिला मानकर पाटी भी मीठा मीठा लगे। एवं आपण मैंने देखो मु 5 कप पानी देती पैन रे। एबे मु सब जिनस को गोटे गोटे पकईदेवी। गुड़ पकईली प्रथम आउे मु गुजराती 2टा पकईली एवं डालचीनी 4-5 खंड छोट छोट पीस पकईली। एबे अदा पकईली एमती एवं हलदी 4-5 खंड पकईली छोट छोट पीस यही क्वांटिटी आपण मैंने नहीं पारे। 3टी लवंग 5टी दर चेचा गोलमरीच और तेजपत्र 3टी एवं मुठाए हाथ में मुठाए तुलसी पत्र एवं 2टी पान कटा पान ये सब को एवं जुआणी गोटे चामच ये सब को मु पकईकी फुटेली। सब आम फुटेबा को छाड़देवा से फुटब। प्रथम हाई फ्लेम रे फुटेबा जिते से फुटी आसो तापर आम फ्लेम को लो करदेवा कारण पड़ी जिनिस सब भल भाव पाक तार औषधीय गुण सब पानी रे भल भाव मिसीजा पर्यंत आम फुटाइबा।